वेलकम स्टूडेंट्स आरपीएस स्कूल ऑनलाइन क्लासेस. टुडे आई हैव जस्ट अपीयर्ड बिफोर यू टू कंटिन्यू द ऑनलाइन क्लासेस. फर्स्ट ऑफ ऑल ऑलवेज बी केयरफुल अबाउट कोविड 19 दैट इज गोइंग टू बी वेल मेंटेन्ड बाय अवर इंडियन पीपल. But someone are going to be avoid the rules and regulations. That is not a good news on the part of them. But still, maximum people are very much aware about the disastrous effect of this coronavirus. So as I told you earlier, we have to maintain social distancing and using the mask. I have not used this time, this moment, because as you know, I am quite alone here. As you know, other people who is going to be present here, so that I could use the mask. So, first of all, before starting the story, the classroom in the train, I would like to discuss the previous things which can hurt your mind. First of all, I would like to say, just write down all the materials in your copy, first one, and you just pause them. If you are not in a hurried manner, you are writing here, you just pause them and write all the materials. These are the key points. This has to be remembered in your mind. First of all, I would like to say one thing before starting this one. Students should not be get by hurt by the repeating positions. Repetitions and then remember, that's not. If you know well each and everything, there is no need to be misguided. So first of all, we shall go to the story in a summarized manner. What are the strategies? First one, you have to go through the strategies. How the study is going on here? You are going to be studied now continuously without any aims. How could you achieve that? First of all, you will have to be make the techniques. Why the students, some students are very successful, some are not up to the mark? Because they proceed their studies technically. And this one should be adopted on the part of you. And I'm sure that you adopt them, you will get the maximum advantage concerning your preparation. First of all, before starting any, go through the book thoroughly. And I'm going to summarize the story, this online classes. Second one, I will just define the keywords concerning these chapters. Third one, if any kind of grammatical things is going to be related with this one, I will define them. How the grammatical things is going to be applied during this session. So, what I just told you, firstly, we should summarize this story. Second one, the hard words, word meanings, that will be defined now. And third one, if any grammatical things is existing there, that will be defined. And fourth one, after finishing all the sessions of these chapters, suppose the previous chapters, so many chapters there. So after finishing them, there will be questions provided on the board and that will be practiced online period. Isn't it? And gone through the, what are the strategies for the preparation online classes?
So be assured that technically proceedings may result a great advantage. So there is no need to be in a traditional method, but in a very scientific and technical method, you can achieve them. हम एक technically रूप से अगर हम आगे तैयारी अपनी करते हैं किसी भी chapters का हो पढ़ाई हो तो हमें उसका एक अच्छा result और परिणाम मिलता है और वो परिणाम हमें अच्छे scoring की तरफ ले जाता है. You will achieve also the great knowledge about this one. First one, I'd also like to say that study is not only to just to go through the stories, write down the questions, answer, that is finished. No. You will have to do the theme also of the stories. That will also be beneficial for you. So, अगर हम उसका theme जानते हुए हमको उसका knowledge भी gain करना. ऐसा नहीं कि हमारी पढ़ाई का मतलब सिर्फ ये होना चाहिए कि हमने पढ़ा, क्वेश्चन आंसर बनाया, दैट्स इट, नथिंग. ऐसा नहीं, क्योंकि आज के सिनेरियो में कॉम्पिटिटिव दुनिया में हमें अपनी तैयारियों को एक अलग ढंग से रूप देना है, और चाहे वो ऑनलाइन क्लासेस हो या ऑफलाइन क्लासेस हो. सो This is the common thing for all. तो हम कैसे पढ़ेंगे? We shall go through them. Now, come to the point concerning a chapter, that is the classroom in the train. You see, why this heading of this story has been provided by the writers? I will tell you the name later on. First, you know why the name has been assigned like the classroom in the train. जैसे कि हम जब भी हम क्लास को स्टार्ट करते हैं किसी भी चैप्टर्स को, तो पहले उस चैप्टर के जो हेडिंग्स है उसके बारे में हमें अच्छी तरह से जानकारी होनी चाहिए कि आखिर इसी हेडिंग्स को क्यों प्रोवाइड किया गया. Why these headings has been provided here? So इसका आंसर यह है कि इसके लिए कुछ स्टोरीज को हमें कुछ डिटेल मैनर में जाना होगा. देन यू विल कम टू दिस पॉइंट एंड हाउ दिस टाइटल ऑफ दिस स्टोरी हैज बीन असाइंड. बट इन शॉर्टली वी कैन से दैट व्हेन द राइटर तेत्सुका गुरो यानगी, यू ने यू जस्ट गेट फैमिलियर विद द नेम तेत्सुका गुरो यानगी. You repeat 2 or 3, 5 times, 6 times, then you will get remembered now. Tetsuka Kuro Yanagi is the writer of this story, and he has written this autobiography. There is autobiography has been written with the name of Toto-chan, the little girl at the window. So, when she is all her studies, just go through this classroom, the classroom in the train. Why this train used? Because the Second World War was prevailing that very moment, and due to this one, the so many schools were destroyed by air strike. हवाई बमबारी से बहुत सारे स्कूल तहस नहस हो गए, और तब एक बस्ता है ये, लेकिन वहां भी पहुंचने के पहले कौन कौन से मूवमेंट होते हैं, मतलब क्लासरूम, इसका लिटरली मीनिंग तो हम तो जान ही रहे हैं कि क्लासरूम जो है वो ट्रेन में हो रहा है. अब भाई ट्रेन में हो रहा है तो चलती ट्रेन में है, रनिंग ट्रेन में है, या स्टेशनरी ट्रेन में है? तो ये स्टेशनरी ट्रेन में क्लासरूम चलता है, और उसी से कंसर्निंग इर्द गिर्द ऑटोबायोग्राफी में जो हमने नाम बताया टोटो चैन द लिटिल गर्ल एट द विंडो, ठीक है, उस ऑटोबायोग्राफी से इसे बताया गया कि किस तरह से क्लासेस लेते हैं और एंटरटेन होते हैं हम लोग, ठीक है, बच्चे लोग, हम लोग मीन्स बच्चे लोग. सो
Firstly, you have to know this story is composed by Tetsuka Uroyanagi. You will be very surprised how this awkward names prevailing now. कैसा नाम आ रहा है ये टेत्सुका कुरोयानागि, अजीब सा नाम लग रहा है. इट्स ए जापानीज नेम. जापान में जाते हो फॉरेन कंट्रीज में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के नाम होते हैं, कभी हमें सुनने में अजीब सा लगता है. इसे रशियन एक प्रेसिडेंट थे, उनका नाम था व्लादिमीर चेकनोव, गोरबाचोव, इस तरह का नाम. तो विल बी ऑल्सो मॉकरी देयर, उनको हंसी भी आएगी इसमें, अरे ये क्या नाम बोल रहे हैं, अजीब सा लग रहा है. तो ये फॉरेन का नेम है, तुम्हें अजीब लगेगा. तो टेत्सुका कुरोयानागि हैज कंपोज दिस स्टोरी द क्लासरूम इन द ट्रेन, एंड दिस क्लासरूम इन द ट्रेन has been extracted from Dostoyevsky, the little girl at the window. मतलब एक ऑटोबायोग्राफी लिखी थी राइटर ने, टेत्सुका कुरोयानागि ने, और वो जो लिखा था उन्होंने ये जो क्लासरूम इन द ट्रेन, ये इसी जो ऑटोबायोग्राफी लिखी थी टोस्टोचैन द लिटिल गर्ल एट द विंडो, इसी से एक्सट्रैक्टेड, इसी से लिया गया है ये कहानी. मतलब इसी कहानी का अंश, इसका टुकड़ा कुछ ये लिया गया है जिसे हमें किताब में दर्शाया गया है. अब पता चल गया ये आया कहां से, तो ये जो राइटर्स हैं नेम जिन्होंने इसको लिखा है, इसको लिखा, ये अंश इसी मेन ऑटोबायोग्राफी से ली गई है. सेकेंडली यू हैव टू नो टेत्सुक, हर इंसान का भी एक नीक नेम होता है. जैसे तुम्हारे स्कूल, आपके स्कूल का जो नाम होगा वो क्या होगा, कुछ नाम है घर, मान लीजिएगा आप स्कूल का नाम रवि है, घर का नाम होगा कुछ और होगा, मुन्ना करके होगा, या किसी ढंग का कोई नीक नेम हो जाता है, सोनू मोनू जो भी हो, इस तरह से नाम दिया जाता है. तो ये दिस टाइप ऑफ थिंग्स मे हैपन टू एनी, किसी के साथ भी नीक नेम होता है, किसी का नीक नेम नहीं भी होता है. लेकिन टेत्सुका कुरोयानागि का एक नीक नेम भी था, और वो नीक नेम था टोस्टोचैन. ठीक है, ये उनका नीक नेम था. तो आगे से हम ये नाम नहीं बोलकर हम वी शैल डिस्कस अबाउट द नेम ऑफ टोस्टोचैन. तो यू मस्ट नॉट बी कंफ्यूज दैट हु इज टोस्टोचैन. टोस्टोचैन इज द नीक नेम ऑफ टेत्सुका कुरोयानागि. Why I am just going to indicating this one so that you could get familiar the name. Totochan Tetsuka Kuroyanagi. Yeah. She is a Japanese girl, and she does define about herself in that very childhood when the Second World War broke out throughout the world, and you see in the World War so many disastrous results occurred in our whole world. पूरी दुनिया में काफी तबाहियां हुई सेकेंड वर्ल्ड. उस पीरियड में बहुत सारे स्कूल नष्ट हो जाते हैं, डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं एयर स्ट्राइक के कारण. देन दे बिफोर दिस स्टार्टिंग देन व्हाट आई से हर मदर टोस्टोचैन वॉज अ वेरी वेरी ए यू से द very talented girl. Whenever she just attended the class, she asked so many questions to the teachers, and sometimes teachers was very annoyed. कभी भी teachers annoyed हो जाते थे, ऐसा question पूछती है, वैसा question पूछती है, और इस तरह से वो किसी school में टिक नहीं पाती थी, किसी भी school में अच्छे से नहीं रह पा रही थी. और mother always mother. She was very much anxious about her. That means she is not going to be stable in a single school. And she was very annoyed with the changing one by one. And lastly, she approached a school. That school was that what?
ट्रेन कैरेज, कैरेज रेलवे कैरेज मतलब रेलगाड़ी का डब्बा, एक रेलगाड़ी का डब्बा जो पड़ा हुआ है और उसको क्या है उसी में क्लास वो करती है। और उसमें किस तरह से क्लास करती है, जब वो रेल का गाड़ी का डब्बा लगा होता है वो क्या करती है, जाती है रेलगाड़ी के डब्बे में, पहली बार जब जाती है उसमें देखती है अरे यहाँ तो अजीब मतलब एक कोई चेयर्स रखे हुए हैं और थोड़ा ट्रेडिशनल ढंग से वहां चेयर वॉज सराउंडेड देयर एंड ही ऑल्सो लाइक यू सी द दैट वेरी प्लेस ही टिप टोड मतलब अपने एड़ी पर खड़ा होकर पंजे पर खड़ा होकर जस्ट सी लुक्स बट व्हाट टाइप ऑफ दिस क्लास वन रेलवे बॉगीज देयर शो सी अटेंडेड दैट वेरी क्लासेस ऑफ दिस वन विच आई डिस्कस्ड कंपोज बाय निक नेम टोटो चैन बॉन्ड बॉन्ड मीन्स टेट्सुको कुरुयानगी एंड एज आई टोल्ड यू अर्लियर दैट नेम विल बी रिपीटेड नाउ टोटो चैन टोटो चैन बर्थ डेट वॉज ऑगस्ट 9, 1933 इन टोक्यो जापान टोक्यो मीन्स वॉट टोक्यो इज द कैपिटल ऑफ जापान एज यू नो The New Delhi is the capital of India, just like Tokyo is the capital of Japan. You see, Toto Chan is an inquisitive Japanese girl who asks too many questions. As I told you earlier, she is having the tendency always to ask the question to the teachers. And teachers were very annoyed. How this type of questions are going to be arise now? But talented students always ask the questions. क्यों नहीं हम question पूछेंगे? हमें जब हमको समझ में नहीं आया तो मैं question पूछूंगा. That type of tendency she is having. So the story takes in between the years. As I told you earlier, during the Second World War, this story took place in a school called. Then the school name was what? School name was that very boggy. School's name was Tomo Gakuen, where she studied that very school and places where the children visited. This is the places where the children visited for study. Next point is telling Toto Chan begins her life in this new school that has old railway carriage. As classroom. So, after going through all these schools, she just initiated her studies in old railway carriage. यानी रेलगाड़ी का जो डब्बा होता है पुराना पड़ा हुआ उसके अंदर से अंदर में क्लासरूम शुरू करती है होता है Having eyes, ये बाद में बताएंगे तो इस सारी बातों को जानने के बाद as you know All the things, because World War, as you know, the very disastrous result there. Or that very moment, she explained how she visited that very things in railway carriages. And in this way, she just studied now. And that very moments concerning so many words has been provided in this story. And that keywords will be provided here. वहां पर हम अब इसके बाद हम लोग की वर्ड्स के बारे में बताएंगे तो हमने संक्षेप में क्या जाना इन समराइज मैनर टोटो चैन नाम की एक लड़की है गर्ल है वो टोटो चैन कौन है जिसने इस कहानी को लिखा है इन इंग्लिश यू विल से एंड हर निक नेम इज टोटो चैन शी was born on August 9, 1933. The questions may be arise. Different type of questions will be asked. On which date she born? Did she born? This story, who composed this story? In which circumstances this story has been written? During the World War period, this story written. Which type of girl she was?
at the very childhood. And she was very intelligent girl and always asked the questions, so many inquisitive questions she asked to the teachers, and teachers get annoyed about her questions, and this activities also annoyed her mother, so she changed so many schools there. After knowing all the things in a summarized manner, what the result comes here, having eyes but not seeing beauty. इंसान का आंख होते हुए भी ना देखना, किसका? ब्यूटी, यानी नेचर के ब्यूटी का नहीं देखना. हैविंग ईयर्स, आंख है फिर भी बट नॉट हियरिंग म्यूजिक, म्यूजिक हम नहीं सुन पाते हैं. हैविंग माइंड्स, दिमाग तो है लेकिन परसीविंग द ट्रूथ, हम उस ट्रूथ को, उस सच्चाई को हम एक्सेप्ट नहीं करते हैं. So these are the things to fear. ये सब चीजें हैं डरने की बातें. डरने का मतलब है हमें इन सभी बातों से डरना चाहिए, यानी हमें हमारी आंख खुली रहनी चाहिए ताकि हम सही ढंग से ब्यूटी को देख सके. ये नहीं कि आंखें खुली हुई ब्यूटी को अवॉइड कर रहे हैं हम, ये आंख कान खुले हुई है हमारी लेकिन हम म्यूजिक को अवॉइड कर रहे हैं, नहीं. जिस चीज को हमारे कुदरत ने वो प्रदान किया है हमें उसको वेल मेंटेन करना है. इन अदर वर्ड्स हमें से व्हाट यू हैव टू से दैट एनी काइंड ऑफ थिंग्स व्हेनेवर एट एनी मोमेंट्स फ्रॉम द चाइल्डहुड इफ यू थिंक दैट आई एम दिस पीरियड एज यू नो द क्लासरूम इन द ट्रेन एज आई टोल्ड यू अर्लियर द क्लासरूम इन द ट्रेन ऑलवेज गिव द मैसेज टू द पीपल that through this story gives the message to the people, war is not the solution to any problems. It gives a lot of disastrous results like hunger. भूख से मरते हैं लोग, उनके पास अभाव हो जाता है, चारों तरफ तबाहियां होती है, बहुत सारे कॉमन मैन बहुत परेशानी में होते हैं. इन सब के बावजूद में इस कहानी में यह बताया गया है कि वो लड़की ना इनोसेंट, उसको बाहरी दुनिया से कोई मतलब नहीं है. अरे वर्ल्ड वार हुआ क्या हो रहा है नहीं हो रहा है इससे कोई मतलब नहीं. बच्चे की क्या एक्टिविटी होती है बाहर की दुनिया, अभी दिस मोमेंट कोविड 19 इज एग्जिस्टिंग अराउंड द ग्लोब, व्हाट हैपेंस, सो मेनी थिंग्स हियर दैट्स द वेरी किड्स एंड चिल्ड्रन आर नॉट अवेयर अबाउट कोविड 19. व्हाट इज कोविड 19 आई डोंट केयर, I'm just going to play, write down, whatever the games they are, whatever the study, this is going to be maintained now. But they're not aware about this disastrous result. So, the similar thing, Toto Chan is not having the familiar with the outside world. She's very much familiar with her own activities. Like playing, like gossiping with the children, like playing with the students and study also. All his activities, all activities are going to be run in herself. She is not familiar and aware about the war, Second World War. So, this kind of message also provide you that how the children are very much live in their own world. But that should be a message also come for the adults, that we should learn from the story, that this gives the message to the adult that why are you going to quarrel on the superfluous things. कुछ ऐसी बातों को लेके हम युद्ध क्यों करते हैं, हम इतनी तबाहियां क्यों लाते हैं. आज ये कोविड 19 जो आया ये क्या है, एडल्ट्स का दिन है, उनके दिमाग में ऐसा था कि मैं वायरस को इसको फैला दिया. वुहान, यू आर फैमिलियर विद द इंसिडेंट, वुहान चाइनीज टाउन वेयर इट इज ओरिजिनेटेड फ्रॉम दैट वेरी प्लेस ड्यू टू ह्यूमन्स एरर,
तो दिस टाइप ऑफ एक्टिविटीज शुड बी गिवन अप बिकॉज दिस इज नॉट ए गुड मैसेज फॉर ऑल द पीपल. वी शुड टेक द लेसन फ्रॉम द स्टोरी ऑफ दिस क्लासरूम इन थ्रू दिस स्टोरी. It just provided the message to all the people that just you should learn from the kids and children also how do they believe, how they are innocent, how they are doing like that. So we must take, I am not telling that you will become a kids, to become bachche ban jao, I am adult ho jao, aisa nahi. Hame kuch aisi achhi baatein sikhni hai humse. जिससे हमारा दुनिया एक अमन चांद शांति और भाईचारे के साथ रह सके. इज इट इट. आफ्टर दिस आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन द की वर्ड्स दैट इज ऑलरेडी गिवन इन योर चैप्टर्स दैट विल बी मोर बेनिफिशियल. हम कुछ की वर्ड्स बताने जा रहे हैं जो आपकी किताबों में वो काम आएंगे, जो कहानी लिखी हुई जब आप पढ़ेंगे तो वो काफी हेल्पफुल होगा आपके लिए. इज इट इट. सो जस्ट ए मोमेंट. Welcome students, RPS school online classes. One corrections before starting these keywords, one corrections is to be needed here. Before starting my class, here it was written standard 2, like this one. I'm just telling like this. The classroom in the train, this chapter is not for standard 2. Earlier it was written 2. जब मैंने इसको स्टार्ट किया था the class room in the train chapter 2, उस वक्त standard 2 by font यहां लिखा हुआ था. इसको आप लोग करेक्शन कर लेंगे, प्लीज आप लोग करेक्शन कर लेंगे. इसको standard 2 का ये चैप्टर नहीं है बल्कि ये standard 6 का था. So now correct them like this one. This should be corrected as standard 6, not standard 2. Isn't it? So I am just going to define some keywords that is highlighted in your chapters. The classroom in the train, some keywords you will get familiar and that will be more beneficial if you study line by line your chapters in your book. Isn't it? So now come to the point. For spiritual journey, हम बताने के पहले दो तीन बात हम करना चाहेंगे कि किसी भी इंग्लिश का प्रोनाउंसिएशन भी हमको सीखना है साथ ही साथ. सिर्फ हमें की वर्ड याद नहीं कर लेना, रट नहीं लेना, किस सर्कमस्टांसेस में उसका यूज होगा ये भी चीज को हमको जानना है. ये चीज आपको बहुत ध्यान में रखनी है क्योंकि इंग्लिश जो वर्ड है, जो भी वर्ड्स दिए जाते हैं उसको हम रट लेते हैं. ऐसा नहीं, हमको समझना है किस परिस्थिति में कौन से वर्ड को हम यूज करेंगे और दैट वेरी मोमेंट यू विल गेट वेरी वेरी क्विकली ऑल द नॉलेज विदाउट स्पेलिंग द टाइम. परपेचुअल जर्नी, यू सी परपेचुअल जर्नी, यू से परपेचुअल जर्नी, व्हाट इज इट, इसका मीनिंग क्या है? अ नेवर एंडिंग जर्नी, वैसा जर्नी जो कभी भी खत्म नहीं हो रहा है, विच गोज ऑन एंड ऑन, जो होता ही रहा. फॉर एग्जाम्पल कैसे परपेचुअल जर्नी है, राइट फ्रॉम द लाइफ साइकिल जो है वो एक कंटिन्यू कभी एंड नहीं होने वाला एक लाइफ साइकिल चलती रहती है. नेचर का एक चलता रहता है, कभी एंड नहीं होती है. पूरी दुनिया चल रही है, जस्ट सन रिवॉल्व्स, जस्ट ऑल प्लैनेट्स आर रिवॉल्विंग अराउंड द सन. ये एकदम परपेचुअल जर्नी है, कभी खत्म नहीं होने वाला है. बहुत सारी चीजें हमारी लाइफ में है जो कभी खत्म नहीं होती है. दैट इज कॉल्ड रिजेंबल्ड. रिजेंबल्ड यू सी इट इज प्रोनाउंसिएशन. हाउ द प्रोनाउंसिएशन इज देयर, हम इसको कैसे पढ़ेंगे इसको ध्यान देना है. रिजेंबल्ड, रिजेंबल्ड, जस्ट 2-3-5 टाइम्स just practice at your home level. Resemble. Okay? What does it mean? I guess the meaning kya hai? Aap log dekhenge. Looked like.
वॉज सिमिलर टू, यानी कि कोई किसी चीज के तरह दिखना, जो चीज है उसी के तरह कोई और दिखना, वो रिजेंबल्ड होता है, जिससे इसका और क्लैरिटी होगी वेन एवर वी यूज आवर दिस वर्ड दिस इन टू सेंटेंस. हाउ द वुडन चेयर रिजेंबल दोस एट द अदर स्कूल. अदर स्कूल में जो वुडन चेयर बना हुआ था वो सेम है, इसी तरह का है, रिजेंबल यहाँ क्या हो गया, सिमिलर टू, एकदम सिमिलर था. मतलब हमने किसी चेयर को देखा अपने किसी अदर जगह पे और हम मुंह से बोल पड़ते हैं, तुरंत बोल देते हैं, क्या बोलते हैं, कि वुडन चेयर, जो लकड़ी का चेयर जो हमने देखा यहाँ पर, वो एकदम मिलता जुलता है, सिमिलर है दोस्त एट द अदर स्कूल. जैसा अपने स्कूल में, जैसे हम आरपी स्कूल में पढ़ रहे हैं, सपोज दैट तुमने देखा कि भाई यहाँ वुडन चेयर जो आपने देख लिया कि भाई वुडन चेयर यहाँ बना हुआ है, तो आप क्या करेंगे, अरे ये तो ठीक दूसरे स्कूल में जैसा हमने देखा था वैसा ही है, उसी को इंग्लिश में हम बोलेंगे द वुडन चेयर रिजेंबल डोर एट द अदर स्कूल. स्टेशनरी एज यू सी नॉट मूविंग, मूव नहीं करना, एक जगह स्थिर होना, ठीक है. जैसे बिल्डिंग आपके यहाँ देख रहे हैं, आप आती है स्कूल आते हैं, बिल्डिंग देखते हैं आपका सब अपने जगह पर खड़ा है, कहीं ऐसा नहीं कैसे मूव कर रहा है, या गाड़ी अगर खड़ी है स्टार्ट नहीं है, वो पड़ी हुई वहां, तब क्या बोलेंगे, वो स्टेशनरी है, स्थिर है, मूव नहीं कर रहा है. अगर हम बैठे हैं उसको भी हम स्टेशनरी कह सकते हैं, अभी नहीं, अभी हम जैसे क्लास ले रहे हैं दैट इज नॉट स्टेशनरी, लेकिन जब हम बैठ जाएंगे स्थिर हो जाएंगे बोलेंगे आप स्टेशनरी पोजिशन, तो उसको हम एक सेंटेंस में देख सकते हैं, शी न्यू द ट्रेन वॉज स्टेशनरी. यहाँ यहाँ पर ऐसे क्यों वर्ड दिया गया है, शी न्यू द ट्रेन वॉज स्टेशनरी, या आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, वो शी किसके लिए है, टोटो चैन के लिए. टोटो चैन जब वो बचपन में जाती है, हम वहां देखती है कि रेल का डब्बा जो है वो पड़ा हुआ है, जहां पर क्लास वगैरह चलती है वहां पर उसने देखा कि भाई ये तो ट्रेन एकदम स्टेशनरी है, मूव नहीं करती है, या एक जगह पड़ी हुई है, यानी कोई यूज नहीं हो रहा है उसका, सिर्फ क्लास कर रहा है. कंप्राइज्ड, और कंप्राइज क्या होता है, मेड अप, बना होता है, किस चीज का बना होता है. दे कंप्राइज द फर्स्ट ग्रेड एट, यहाँ पर पोजिशन आना मतलब कि किस तरह से रैंकिंग है, यहाँ पर होता है दे कंप्राइज द फर्स्ट ग्रेड एट आरपीएस स्कूल, यानी रैंकिंग जो आया उन लोगों का वो फर्स्ट ग्रेड का आया, कहां पर आया, तो हमारे आरपीएस स्कूल में आया. टोमो गैक्वेल, ये भी आपके बुक का ही दिया हुआ है ये वर्ड, आप ये जानेंगे क्या कि ये वर्ड है क्या. टोमो गैक्वेल, मो इसलिए पढ़ेंगे इसमें ई अंडरस्टूड हो जाता है, ठीक है ना, तब इसको पढ़ते हैं टोमो, टोमो गैक्वेल, ठीक है. टोमो गैक्वेल है द नेम ऑफ द स्कूल, ये स्कूल का नाम दिया गया आपके टेक्स्ट बुक में, ये नाम के रूप में दिया गया. नेक्स्ट है वर्ड देखिए पिप, इसको बोलते हैं, बोलते हैं पिप, कैसे प्रोनाउंसिएशन करेंगे, पिप, पिप, इसका मीनिंग क्या होता है, लुक्ड एट समथिंग क्विकली एंड सीक्रेटली, किसी भी चीज को बहुत ही सीक्रेटली देखना. जैसे हम जाते हैं, मान ले हम कहीं जा रहे हैं और देखेंगे अरे क्या चीज है, जरा देखें हम, तो ताक झांक करते हैं ऐसे इधर उधर चुपचाप, जैसे हमें भी कोई ना देखे और हम उस चीज को देख लें, ठीक है, उसी को बोलते हैं लुक्ड एट समथिंग क्विकली एंड सीक्रेटली. तो शी पीप इनसाइड, उसने अंदर में एकदम देखा, सीक्रेटली देखा, जैसे ये भी वर्ड आपके टेक्स्ट बुक में है, यानी वो जब बचपन में फोटो चैन गई तो जब डब्बा देखती है, रेलवे कैरेज देखती है, रेल का डब्बा, तो देखती भाई डब्बे में क्या है, अंदर में जरा देखा जाए, तो देखिए क्या स्कूल के तरफ वहां बेंच वगैरह ये सब क्या क्या लगा हुआ है, बोर्ड वगैरह है, ये सब क्या है, थोड़ा सा उसको अजीब लगा, तो उसी को दिखाया गया यहाँ पर, सी पीप्ड इनसाइड. अब आता है टिपटो, ये भी आपके चैप्टर में दिया गया है, टिपटो, टिपटो मीन्स होता है टू वॉक ऑन योर टोज विथ योर हील्स ऑफ द ग्राउंड, जैसे आप पैर के पंजों पर, जिसमें पैर है देखे, पैर के पंजों पर अगर ऐसे खड़े हो जाते हैं, ठीक है, ये आपका टिपटो हो गया, इसी को टिपटो बोलते हैं.
पैर के पंजे के ऊपर हमने खड़े हो गए और खड़े होकर अब जो भी हम चल रहे हैं अगर खड़े होकर ऐसे मान ले कि कोई चीज ऊंचा है ऐसे हमको दिखाई दे रहा है तो क्या करते हैं पैर के पंजे से खड़े हो जाते हैं और ऐसे झांकने लगते हैं ठीक है। तो यू वही उसी को बोलते हैं टू वॉक ऑन योर टोज विथ योर हील्स ऑफ द ग्राउंड यानी पैर के पंजों के बल खड़ा होकर चलना। इसका एक सेंटेंस क्या बनेगा आप और भी सेंटेंस बना सकते हैं ऐसा नहीं मैंने एक एग्जाम्पल दिया है आप इससे कंसर्निंग घर पर और भी सारे एग्जाम्पल्स के साथ आप सेंटेंस इसको बना सकते हैं इज इट। सो सी स्टूड ऑन टिपटो वो खड़ी हो गई टिपटो सी यहाँ पर आपके बुक में किसके लिए है टोटो चैन के लिए। इस तरह से हम लोग वर्ड मीनिंग भी फैमिलियर हो गए इस तरह से हमें चैप्टर्स में दिए गए हैं। इससे कंसर्निंग जो क्वेश्चन आंसर्स होंगे शुरू से जो अभी तक जितने चैप्टर्स हैं वो सभी का हम एक अलग से क्वेश्चन तैयार कर रहे हैं उसका क्वेश्चन आंसर किया जाएगा और उस पर डिस्कस करेंगे। आप लोग अपना घर पर प्रैक्टिस कीजिएगा बुक से इसके अलावा जो कुछ क्वेश्चन होंगे उसका भी हम लोग बाद की क्लासों से भी करेंगे। सो आई डू होप दैट यू हैव गेट फैमिलियर ऑल द थिंग्स। वंस अगेन आई एम गोइंग टू रिमाइंड यू that in the just starting my class of this chapter by fault standard 2 has been written here but it is not standard 2 standard 6 class of this chapter belongs to that's why we have to get the correction of this one aap correction zarur se kar lenge confuse nahi honge ye chapter jo hai wo standard 2 ka nahi hai balki standard 6 ka hai theek hai। अभी हमने की वर्ड्स में हमने इस करेक्शन को सही कर दिया है। सो आई डू होप दैट यू विल डू अकॉर्डिंगली आप जैसा हमने दिशा निर्देश दिया है उसको आप लोग फॉलो करेंगे और आप लोग इससे मैक्सिमम बेनिफिट यू विल गेट द मैक्सिमम बेनिफिट फ्रॉम ऑल द एक्टिविटीज थ्रू दिस क्लासेस। सो आई डू होप दैट यू विल मेंटेन द ऑनलाइन क्लासेस एंड यू विल गेट द ऑप्टिमम रिजल्ट आफ्टर गोइंग। Okay, till then, goodbye. And next session, we shall come to you. Okay, thanks.